हेयर कंपनी की फुली ऑटोमेटिक टॉप लोड मशीन आप दोस्तों के सामने है। ज़बरदस्त कंडीशन के अंदर है। इसके ओनर का कहना है कि मैं काफ़ी टाइम से इस्तेमाल कर रहा हूँ, बगैर किसी प्रॉब्लम के ज़बरदस्त चल रही है। अभी इसको बेचने का मकसद मैंने नई ले ली है, तो इसकी डिमांड 22,000 रुपये है। लोकेशन रावलपिंडी है। आप दोस्तों इसके ओनर से रब्ता कर सकते हैं। इसके ओनर की डिटेल कमेंट के अंदर है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।